वायरल फीवर हेले मन इच्छा आंटीबायोटिक खाऊंट कि ताले सावधान हो जातु यह शरीर प्रति विशेष क्षतिकारक हो पारे। मन इच्छा आंटीबायोटिक न खाइबा परामर्श देइछन्ति विशेषज्ञ। एने इंडियन मेडिकल एसोसिएशन स्टैंडिंग कमिटी पक्षर भी सतर्क करा जायछि। एबे लोक माने भूताणु जनित ज्वर रे पीड़ित होउछन्ति। कफ नाकरु पानी बोहिबा तंटी बा गला दरज हेबा झाड़ा बांति भली लक्षण देखा देउछि। 3-4 दिन भितर ज्वर भल हो जाउथले भी कफर जंत्रणा जारी रहुछि। 50 वर्ष रु ऊपर को 15 वर्ष रु कम पिलांक क्षेत्र रे एभली देखा देउछि। तेबे वायु प्रदूषण यार प्रमुख कारण बोली जहाँकि कुहा जाउछि। किछि तथ्य उपर आबे नजर पकाबा वर्तमान समय रे जे एंटीबायोटिक जहाँकि वर्तमान समय आपण मान देखुचंती सामान्य ठंडा हो ज्वर हो आमे समस्त संग संग एंटीबायोटिक खाइ दउछि आ संग संग भी तादर हमको उपशम मिल जाउछि। किंतु परवर्ती समय रे ताहा हम शरीर पाई केते क्षतिकारक साब्यस्त होछि ताहा मध्य तार प्रभाव भी देखा मिलूँ। तेबे संक्रमण जदि होउछि ताहले लोक माने मन इच्छा एंटीबायोटिक खाइ देउछन्ती। अधिकांश लोक ठंडा ज्वर एमती हैला माने जो मेडिसिन स्टोर को जाउछन्ती मेडिसिन आनुछन्ती खाइ देउछन्ती। किंतु तार प्रभाव केमती रहिबो से नै जहा हमें आलोचना करथले। किंतु इंडियन मेडिकल एसोसिएशन स्टैंडिंग कमिटी पक्षरु सतर्क करा जायछि जे मन इच्छा एंटीबायोटिक खांतु नाही। आ जदि वायरल फीवर होउछि ताहले हठात जेतेबेला एंटीबायोटिक खाइ देउछन्ती ताहले आपण एने सावधान रुहंतु कारण यह शरीर प्रति विशेष क्षतिकारक हो पारे। यही एंटीबायोटिक जदिओ धडकी बा सांगे सांग एटा आमको उपशम दे थाए किंतु परवर्ती समय रे शरीर रे रोग प्रतिरोधक शक्ति को लड़ीबा पई या समस्या करे। तबे जेतेबेले संक्रमण होउछि लोक माने मन इच्छा एंटीबायोटिक खाउछन्ती आउ रोगर जहाँकि सामान्य उपशम पाइबा मात्र ही ताको खाइबा बंद कर दउछन्ती जेमती कहतुलु जहाँफल कि शरीर में भूताणु बा जीवाणु रे से एंटीबायोटिक प्रति प्रतिरोधक शक्ति सृष्टि होउछि। आउ अन्य किसी संक्रमण बा रोग पाई जेतेबेला एंटीबायोटिक खाउछन्ती ताहा आउ काम दउनी। डायरिया रोगी क्षेत्र में 70% होउछि भूताणु जनित आउ एहार निराकरण पाई एंटीबायोटिक रो आवश्यकता नाही। कोविड समय जदि आम देखा ताले लोक माने अधिक एजिथ्रोमाइसिन आउ आइवरमेक्टिन व्यवहार करथिले जहाँफल कि लोकों देहरे एंटीबायोटिक प्रतिरोधक शक्ति उत्पन्न हो सारी आ रोगी निमोनिया परी रोग रे पीड़ित हेले भी एंटीबायोटिक तांको शरीर रे काम करूनी। आउ ज्वर हेबा मात्रे आग परीक्षा करांतु प्रथमे परीक्षा करई नियंतु। बैक्टीरिया इन्फेक्शन स्टेज रे पॉजिटिव आसीबा परे एंटीबायोटिक खाइबा उचित। अर्थात ज्वर रोची जदि आप टेस्ट कर डॉक्टर को परामर्श क्रमे यहाँ करूँ। मन इच्छा जितेबाला कि अधिकांश स्थान में आम देखीचे समस्ते एंटीबायोटिक नहीं जाती किंतु सेटा देहपाई बहुत क्षतिकारक जमी कौन कौन सब ता द्वारा होता है नहीं कि आम आलोचना करते। तेज आम सहित वर्तमान समय डॉक्टर श्रीकांत धर जोड़ी होती सहित अधिक आलोचना करवा। डॉक्टर श्रीकांत आपड़ जाना चाहबू जे वर्तमान समय आप देखु आम जहाँ कि भी हेले ज्वर हो ठंडा हो एंटीबायोटिक खाईदे जे सांगे सांग कमीगला किंतु एंटीबायोटिक वर्तमान समय देहपाई केते क्षतिकारक आ किभली क्षति सृष्टि करे। देखो विजय लक्ष्मी गोटे जिनस वर्तमान परिस्थिति जो ठंडा सर्दी खास होती आईसीएमआर तथ्य वर्तमान कहूँ मुख्यतः 80 ରୁ 90% इन्फ्लुएंजा कि भूताणु जनित। मुझे पुणी आउ थे कही रखा जिते अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होची तार 90% पर्यंत भूताणु जनित समस्या हुए। केवल इन्फ्लुएंजा गोटे नुहे रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस कहतु अन्य बहुत भाइरस अच्छी जो मैंने अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहते जार लक्षण गुड़िक है तंटी दरद हवा खास हवा नाक बंद हवा एवं बेले बेले खास होगी निश्वास नबार असुविधा हवा एवं निमोनिया पर्यंत जीवा कथा किंतु एगुड़िक क्षेत्र में एंटीभाइराल दवा कथा जोटा कि जदि स्पेसिफिक एंटीभाइराल अच्छी जमी आप इन्फ्लुएंजा कथा कहते से गोटे स्पेसिफिक एंटीभाइराल अच्छी कि कही रखा चाहूँगी केवल स्पेसिफाइड डाक्तर माने टेस्ट हैला परे ही सेटा दिया जाए तेणु समस्त को एंटीभाइराल या दिया जाई परिवनी। आ एंटीबायोटिक कथा जमी वर्तमान तथ्य ही कहूँ जे एमोक्सिसिलिन क्लावुलिनिक एसिड एवं एजिथ्रोमाइसिन भली एंटीबायोटिक लोक माने बहुल व्यवहार करछुंदी। सामान्य तंटी दरद ठंडा सर्दी खास हैला माने एई सब एंटीबायोटिक जमी एजिथ्रोमाइसिन ओवर द काउंटर माने डाक्टर को बिना परामर्श रे ए एंटीबायोटिक गुडो खाउछन्ती जोति पई एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होउची एवं परवर्ती समय जेतेबेले बैक्टीरियल इन्फेक्शन हबो जेतेबेले बैक्टीरियल इन्फेक्शन जनित समस्या हबो ए गुडो प्राइमरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन दिया जाए
सेगुड़िक ठीक समय काम दिए ना तेणु हायर एंटीबायोटिक देवा पड़े एवं सुपर बग जोटा कि बैक्टेरियल रेजिस्टेंस डेभलप कर ग्राजुअली तथ्य कहूँ 5 ରୁ 10% सुपर बग हवा होती तेणु प्रति वर्ष एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस धीरे धीरे बढ़ी जाऊँगी छोट छोट एंटीबायोटिक जिते अच्छी धीरे धीरे तार मान कमी जाऊँगी सेगुड़िक सामान्यतम इन्फेक्शन भी काम दौनी जिते सेप्सिस भाया इन्फेक्शन हुए जोटा कि सब प्रकार ऑर्गन को अफेक्ट करे विभिन्न ऑर्गन डिस्फंक्शन हुए से हमको अति हायर एंटीबायोटिक दबाक पड़ुची इंजेक्टेबल फॉर्म में तेणु सामान्यतम इन्फेक्शन को टेस्ट चेक करिया को एरा को असुविधा होची जोटा कि जीवन प्रति विपद होची आपण देखुछे बहुत जन आईसीयू रे मध्य ई सुपर बग द्वारा किमा रेजिस्टेंट बैक्टीरिया द्वारा ये क्षतिकारक होची तेणु ई वायरल इन्फेक्शन लोक मान को अनुरोध डाक्टर को बिना परामर्श रे एंटीबायोटिक खाउंतु नै आपण जंदी आगुरु कहितले जनसी बैक्टेरियल इन्फेक्शन हेले तार सुपरएडेड इन्फेक्शन हेई पारे जदि वायरल इन्फेक्शन होची सामान्यतम सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट जंदी ज्वर हेले पैरासिटामोल तंटी दर्द पई उषुम पानी कुली करबा एवं जहा सिम्प्टोमेटिक खास पई से गोटे जिंस डॉक्टर धर जेमते आपण कहउतिले किंतु आपण वर्तमान समय देखंतु गोटे छोट उदाहरण देकी कहूची समस्त वर्तमान समय कर्मजीवी समस्त काम करूछंती आ देहटा एतले खराब लागुची समस्त चाहुछन जे मु एमिति मेडिसिन नेबी मो देहटा संग संग भलो होजो मु जेंति फिट हेजिबी काम करबी कारण एते कष्ट रे काम करबा भी कष्टकर त एभली किछि आम भितर समस्त भितर ये जिनसटी रोचे तो से ही समस्ते बेसी एंटीबायोटिक खाइबा को प्रिफर करछंती कि बा केते शीघ्र मते उपशम मिल जिवो कष्ट रु देखो कौन भी भाइराल फीवर आगु जिते बड़े कहा जाउतला जे भाइराल फीवर निजर बॉडीर इम्यूनिटी ऊपर डिपेंड करे एवं साधारण निजर घरोई चिकित्सा माध्यम ठीक हो 3 ରୁ 7 दिन होची साधारण भाइराल फीवर रो लक्षण रहिबो आ तार जदी कॉम्प्लिकेशन हुए ताले मात्र 5 ରୁ 10% लोक से कॉम्प्लिकेशन हम आपण गोटे भाइराल एग्जांपल देवी कोविड समय देखंतु 90% लोक घरे चिकित्सा ही ठीक हो गले एवं तांको कोनोसी एंटीवायरल मध्य दरकार पड़लानी ठीक से परी इन्फ्लुएंजा भूताणु जोटा कि वर्ष वर्ष धरी अच्छी नुआ भूताणु नुहे H3N2 कहतु कि विभिन्न इन्फ्लुएंजा ए भेराइटी प्रति वर्ष ये सीजन रे हुए मुख्यतः शीत दिन हुए कि वर्षा दिन बेलू हुए युड़िक बढ़े कि बर्तमान जमी आप कहते जो एनवायरमेंटल चेंजेस होची बारंबार शीत होची खरा होची कि जो टेम्परेचर वेरिएशन होची वर्षा होची एवं जो पॉल्यूशन होची तापई ए भूताणु गुड़िक तार संक्रमण बढ़ी जाउची तेणु लोक मानक ए संक्रमण बढ़िबा संभावना देखाउची जो माने कर्मजीवी अछंती जेहेतु सेमानकु संक्रमण हेले अति शीघ्र से इम्यूनिटी कम रोचे आम देखुचु 90% लोक विटामिन डी डेफिशिएंट रोचे संक्रमणशीलता जेहेतु अधिका अच्छी जेटा रेस्पिरेटरी भाइरस टा जड़े जन खासिबा द्वारा चिंतिबा द्वारा अन्य जन को अफेक्ट करुच्ची तेणु बहुत जल्दी लोक अफेक्टेड होती सबुठु बड़ समस्या है लक्षण गुड़िक बहुत दिन पर्यंत रोचे जमी ठंडा सर्दी खास कमिगला सुखिला खास हवा तंटी दरद हवा तंटी बसी जा मुंड बथिबा ए सब समस्या बहुत दिन धरी रोचे जो लोक मैंने एंटीबायोटिक साहाय्य नौचंदी भावुंट एंटीबायोटिक होची तार तार समस्यार समाधान किंतु जेहेतु एटा गोटे भूताणु जनित समस्या इतरे जदि एंटीवायरल अवेलेबल अच्छी ताले एंटीवायरल दवा कथा जदि नाही सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट दवा कथा जेंति कि मु आगुरु कहतली ठंडा पई चिकित्सा लुण पई कुली करबा किंतु जदि एंटीबायोटिक आपण खाउचंती आ आपनकर तास जनित रेजिस्टेंस डेवलप करची परवर्ती समय जेतेबेले आपनकर एंटीबायोटिक दरकार पड़िबो किबा जेतेबेले आपनकर एक्चुअली बैक्टेरियल इन्फेक्शन हेतिबो आपण जानिबे केमती डॉक्टर का परामर्श नै कि एंटीबायोटिक खातु कि जेंति आम ब्लड रो सीबीसी करू कंप्लीट ब्लड काउंट करू से टीएलसी जदि अधिका है टोटल ल्यूकोसाइट काउंट कि जदि न्यूट्रोफिल अधिका है जोटा देखा जाए जे सीआरपी ओरकालसिटोनिन भाया केते गुडे टेस्ट अछि जोटा कि डॉक्टर परीक्षा करके देखै नियंती किबा एग्जामिन करके देखनि जे बैक्टेरियल इन्फेक्शन हेछि कि नै सेही क्षेत्र में हमें एप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक दवा को चेष्टा करू जेमि कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन डॉक्टर श्रीकांत आपनाठर गोटी से जाना चाहिबु जे माने एक्चुअली लोक माने वर्तमान समय जो एंटीबायोटिक नौचंदी ज्वर हो ठंडा हो कौन कौन हेले आमे एंटीबायोटिक नबा दरकार नहले बाकी मेडिसिन ने भी ठीक हे पारिबो बिना एंटीबायोटिक रे देखो प्रथमे ठंडा सर्दी खास हूँ गोटे एलर्जी मानिफेस्टेशन जमी नाकरू पानी बाहर छिंक हवा तंटी दरद हवा यह सब एलर्जी मानिफेस्टेशन हो पारे भूताणु जनित समस्या हेले 90 ରୁ 95% ये सामान्यतम लक्षण है कि ठीक हो बेसी से बेसी ज्वर हम तेणु ज्वर हेले आप पारासिटामोल खाई पारती किंतु 2-3 दिन भीतर आपको जदि ज्वर समस्या समाधान होनी डॉक्टर को परामर्श नियंतु कि परीक्षा निरीक्षा करनियंतु जेंति कि मु कहउतली ब्लड रो जदि गुडे कंप्लीट ब्लड काउंट करिवे आपनकर टीएलसी अधिका अछि कि डीसी रे न्यूट्रोफिल काउंट अधिका अछि संभवतः एटा गुटे बैक्टेरियल इन्फेक्शन हेई पारे जदि टीएलसी कम अछि किमा लिम्फोसाइट अधिका अछि संभवतः एटा वायरल इन्फेक्शन रो संभावना हेई पारे बहुत गुटे टेस्ट वर्तमान ईएसआर सीआरपी इन्फ्लेमेटरी मार्कर जोड़ा को हमें कहू
तागुड़िक चेकअप करिया पड़े तेणु आपंकर 3 दिन कि 4 दिन पर जदि आपंकर समस्या कमुना कि आपंकर निश्वास नबारे असुविधा होची ताले मुख्यतः आपन डाक्टर को परामर्श नहीं एंटीबायोटिक खाइबा दरकार अछि अप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक खाइबा दरकार गोटे आउ गोटे जिनस कहबी विजयलक्ष्मी लोक माने एंटीबायोटिक रो कंप्लीट कोर्स करू नांती सपोज आपको एंटीबायोटिक दिया गला कौन भी इन्फेक्शन तार जदि कोर्स कंप्लीट न करेंगे ताले संभवतः आपको री इन्फेक्शन हमार संभावना अछि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हमार संभावना अछि नियति जेंति कि आपण कहउछन्ती धर 5 दिन पई मेडिसिन दिया है धर मु 3 दिन रे ठीक हे गेली म 2 दिन पई खाउनी तो सेही जो कोर्स कंप्लीट न कले सेटा आउरी आगु को बढ़ी पारे निश्चय आपको आउ थे से इन्फेक्शन सपोज आप बैक्टेरियल इन्फेक्शन होती एंटीबायोटिक द्वारा से सबसाइड कर कंप्लीट कोर्स न कले संभवतः पुणी री इन्फेक्शन हमार संभावना अच्छी जोटा कि से एंटीबायोटिक आउ काम दबनी द्वितीय जिनस होची आपण जदि एंटीबायोटिक खाइले आउ अल्प दिन खाई बंद करदेले सेटा बैक्टेरियल इन्फेक्शन हेई नथिबो आपण एंटीबायोटिक खाइछनी परवर्ती समय जेतेबेले सेही एंटीबायोटिक यूज करा जिवो सेतेबेले संभवतः आपण देह रे सेटा काम न दी पारे ताटू हायर एंटीबायोटिक आपण दरकार पड़ पारे ए सब समस्या पई वर्तमान आईसीएमआर रो गाइडलाइन कोंतु आईएमए पक्षरु टार्गेट कराउची जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस धीरे धीरे इंडिया भलिया कंट्री आपण देखिबे जत्ते मेडिसिन बिक्री होची वर्तमान सबुठु अधिका इंडिया रे जदि देखिबे एंटीबायोटिक रो व्यवहार होची जदि फार्माकोलॉजिकल इंडस्ट्री देखिबे विश्व स्तर में एंटी कैंसर ड्रग है बेलू इंडिया रे एंटीबायोटिक सबुठु अधिका व्यवहार होची जति औषध बिक्री होची तेणु यार व्यवहार धीरे धीरे बढ़ुची और तार व्यवहार बढ़िबार मुख्य कारण होची एंटीबायोटिक रो बहुल एवं मिसयूज आपण कहि पारे अपव्यवहार होची तेणु एई जो समय जदि आमे सचेतनता न करबा जदि लोक माने वायरल इन्फेक्शन रे एंटीबायोटिक रो बहुल व्यवहार करिवे ओवर द काउंटर कारण एगुडी को पाखरे कोनसी गाइडलाइन आगु को जाय कि जदि सामान्य ठंडा ज्वर रे समस्त एंटीबायोटिक नउचन तले आगु को जाय कि जतबेला आमे किछि गोटे सीरियस माने देह खराब हैला आ जोथरे कि हमको एंटीबायोटिक दरकार हबो तो सेटा सेतेटा फलप्रद हबनी इफेक्टिव हबनी निश्चय आप देखो जिते जो मैंने सेप्सिस होती जोटा कि आम रक्त इन्फेक्शन बढ़ी गले आम सेप्सिस को मल्टी ऑर्गन हुए जमी किडनी अफेक्ट कला लंग्स को अफेक्ट कला ब्रेन को अफेक्ट कला विभिन्न ऑर्गन को अफेक्ट करके जिते जीवन प्रति विपद हुए से आम हायर एंटीबायोटिक दवा को चेष्टा करूँ किंतु जिते गाइडलाइन हिसाब से प्रथम कम पावर एंटीबायोटिक दवा कथा जदि रेस्पॉन्ड न कला हायर एंटीबायोटिक दवा कथा किंतु आपन जदि ओवर दी काउंटर 2-3 एंटीबायोटिक व्यवहार करथांती ताले संभवतः ताटू हायर एंटीबायोटिक जोटा कि थर्ड जनरेशन सेफालोस्पोरिन आमे कहू कि आहुरी हायर एंटीबायोटिक धीरे धीरे होची किंतु आमे कार्यक्षेत्र रे देखुचु वर्तमान जेहेतु एंटीबायोटिक मिसयूज होची 2-3 एंटीबायोटिक मिक्स करके दौरान जार रेशनालीटी ना एवं एंटीबायोटिक गुड़ा 2-3 दिन भर चेंज कर दिया से क्षेत्र में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बहुत देखा जाउची तेणु जो मैंने गुरुतर रोगी जो मैंने आयुष पीड़ित होती से एंटीबायोटिक चूज कला हमको डिफिकल्टी होची एवं तार रेस्पॉन्स बहुत इराटिक होची यही सब समस्या आगत दिन निश्चय भविष्य में इन्फेक्शन कंट्रोल निहाती गोटे कष्ट साध्य हम से हाथ धोइमा कथा आम कहूँ जदि बारंबार आप हाथ धोले आप जो इन्फेक्शन गुड़िक आप देह को जीव नहीं ठीक यही भूताणु जनित समस्या निजर इम्यूनिटी मेंटेन करवा एवं सामान्यतम घरोई चिकित्सा करवा सब बड़ उपाय 90% लोक ठीक है एंटीबायोटिक कौन व्यवहार नहीं ठंडा ज्वर भली जिते होउची तो एंटीबायोटिक व्यवहार न करबा भलो।